नमस्कार। यहाँ बात करते हैं योग आयुर्वेद की। किस प्रकार से अपने आहार विहार को ठीक रखकर, संतुलित रखकर रोग मुक्त रहा जाए, सुखमय जीवन जिया जाए। मैं डॉक्टर मनमोहन लखेड़ा आज बात करूँगा कफ या खांसी के बारे में, खांसी के प्रकार के बारे में। खांसी या कफ श्वसन तंत्र के सभी रोगों में खांसी एक मुख्य लक्षण है। या खांसी किसी रोग से होता है। खांसी श्वसन तंत्र में इरिटेशन, एलर्जी या किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन, संक्रमण होने पर या कोई रोग होने पर होती है। यहाँ अपने आप में कोई स्वतंत्र रोग नहीं है, बल्कि किसी न किसी रोग का जो श्वसन तंत्र से संबंधित होता है। ये रोग निम्न में से कोई एक हो सकता है। नंबर 1, मौसम में बदलाव के कारण, जैसे गर्मी से सर्दी या सर्दी से गर्मी होने से, विभिन्न प्रकार के वायरल के संक्रमण के कारण, क्षय रोग या ट्यूबरकुलोसिस के कारण, दमा या श्वास रोग के कारण, निमोनिया के कारण, श्वसन संबंधी श्वसन स्थान में कोई बाहरी वस्तु की उपस्थिति के कारण आदि इसके मुख्य कारण है। खांसी के प्रकार: सूखी खांसी, ड्राई कफ। इसमें खांसी में बलगम नहीं निकलता बार बार, लेकिन थोड़े समय के लिए खांसी आती रहती है। इसमें छाती, गले एवं सिर में दर्द रहता है। नंबर 2, तर या बलगम वाली खांसी। इसमें खांसी आने के साथ साथ बलगम भी निकलता है, जैसे श्वसन नलियों में फैलाव, ब्रोंकाइटिस में। इसमें रोगी की छाती में दर्द नहीं रहता, बलगम निकलने से रोगी आराम का अनुभव करता है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए लखेड़ा आयुर्वेद को और लेते रहिए आयुर्वेद, योग, स्वास्थ्य की नई नई जानकारियाँ। धन्यवाद।